चलो चलो बाबे शोले की कहनी जानी आगे से स्टार पे आ गई स्टार हो रहा है अक्तियां बोले बिल्कुल बच्चे नहीं आए अचानक से बस टपका है ये नहीं बन चेक नहीं आगे सर अभी भी कम गर्मी लगता है आहिस्ता आहिस्ता मेरी शक्ल जा रही है लेकिन दर्द नहीं है जी रहा हूँ ना मैं मर सका मेरा नशे बन गया जो महल में था वो घर बन गया की नहीं जाम का हिसाब ना रखा सेट कर दो यार होने दो लब गहरा है दस्ता करिया नवा की कदी नवी बैग चो ये टका शुरू करना है यहाँ पर। हाँ जी अभी करेंगे थोड़ी देर बाद। चाची के नंबर पे करते रहो जो भी प्लेटां साफ हो गई भी पैंस हो गई। सिक्स निकाल लो उसके बाद है ले ना मेरे पास ऐसे मेरा कोई एहसास है जैसे तू पास है मेरे पास ऐसे मेरा कोई एहसास है जैसे मैं मरी जाऊं जो तुझको ना पाऊं बातों में तेरी मैं रातें देखा हूँ मौलों पे लम्हा लम्हा नाम तेरा है तुझको ही गाऊं मैं तुझको पुकारूं सैयारा तू तो बदला नहीं है मौसम जरा सा हुआ है सैयारा तू तो बदला नहीं है मौसम जरा सा रुका हुआ है। बना लिया आपने। रिकॉर्ड भी तो रखना है वीडियोस का। कोई नहीं अगले साल पता नहीं हम होते हैं नहीं होते ये यादें हैं। अल्लाह की कसम ये बांटती थी अगले साल आएंगे अगले साल स्टॉल लेके आएंगे बुद्धि नहीं आए पूरे पूरे हाथ में बैठेगा हो गया कहाँ से क्या हो गया सर
जी तो आज ही हमारी बनफायर की बात की और हम फ्री हुए और इंशाल्लाह अभी हम तनावत करने लगे हैं खाना और सिद्धू मूसेवाले ने क्या कमाल कहा है और राज दिलाते करन लई असी जम्मिया जिथे खड़ जाइए लग जाए मेला नहीं सारे भाई ने कोई नहीं चेला नहीं और राज दिलाते करन लई असी जम्मिया। ऐसा बहुत शुक्रिया आपका। हाफ डालना कभी आप हड्डियां सर रख लो है चुकियां जाती है बच्चा अच्छा नहीं था दुनिया बता दूं मैं तो तेरे आंसुओं का बना हूँ तेरी खुशी में तेरी सजा है तेरी कहानी ये जगह देना यार।